आज मैं आपको इन रॉड के बारे में बताऊंगा कि ये क्या चीज है और इनके बारे में इंफॉर्मेशन अच्छी सी। अगर आपकी गाड़ी स्ट्रेट चलते हुए आवाज करती है या वाइब्रेशन करती है तो ये है गाड़ी के इनर जो कि गियर के साथ लगे होते हैं, इनके अंदर लूजिंग आ जाती है। जैसा कि ये मैंने खोला है, ये इसका इनर है और ये अंदर से कट जाता है और ये स्टारिंग खराब हो जाती है। ये तब होता है जब एक्सल रॉड का ये बूट खराब होता है, इसके अंदर पानी जाता है या गियर को आप झटके लगवाते हैं, उस सूरत में ये अंदर से कट जाता है। और दूसरे नंबर पे अगर कटाई में आवाज आ रही है तो ये आउटर होते हैं, दो आउटर और दो इनर होते हैं। दो आउटर जो होते हैं ये हब के अंदर लगाए जाते हैं और ये आउटर का आप हाल देख सकते हैं, इसका बूट फटा और फटने की वजह से ये अंदर से बिल्कुल डैमेज हो गया। ये दोनों साइडों पे कटाई करने से आवाज आती है कड़ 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 की, कड़ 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 की। तो अगर आपकी गाड़ी भी कड़ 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 कटाई में करती है तो ये एक्सल रॉड चेंज कर लें, आपकी गाड़ी का ये कटिंग वाला मसला जो है, कड़ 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 वाला मसला इंशाल्लाह हल हो जाएगा। अल शरीफ ऑटो केयर EFI इलेक्शन एंड कार एसी, आपकी गाड़ी के अंदर कटिंग में आवाज आ रही है, सीधे वाइब्रेट कर रही है तो मुकम्मल एक्सल रॉड चेंज कर लें, इंशाल्लाह आपकी गाड़ी का ये मसला सॉल्व हो जाएगा। अल शरीफ ऑटो केयर EFI इलेक्शन एंड कार एसी। अल्लाह हाफिज।